Today we will learn about presentation skills. First of all, what is presentation skills? How we can improve our this skill as well as so what is presentation skills? As the word presentation shows that something to be presented in front of other persons. It can be by saying something, it can be offering, it can be showing, it can be explaining. These all things will be included in presentation skills. A presentation is a mean of communication which can be adopted. Each and every person have to adopt presentation skill, have to use presentation skill in our daily life as well as in his professional life. You have to present something in different situation. You have to talk to a group. You have to address a meeting. You have to brief a team. Or if you want your presentation will be effective, you have to speak. You have to introduce step by step, and your method and means will be considered according to the situation, according to the audience. And next will be what is the importance of presentation skills. As a student, you have to present in front of the class. In the future, inshallah, you will be administrator of a company, you will be head of a company. On that spot, you have to present something. Or in the future, you can also start your own business. If you want to start your own business completely focused, having the focus on the presentations. So, ये देख लें कि हमें अगर बिजनेस करना है, हमें कंपनी में लीडरशिप करनी है, हमें एडमिनिस्ट्रेटर रहना है, हम अब स्टूडेंट हैं, हमें हर सूरत में कुछ ना कुछ दूसरों के सामने प्रेजेंट करना पड़ता है। आपने इलेक्शन में खत्म होना है, एमपीए बनना है, एमएनए बनना है, आपने इलाके का काउंसलर बनना है, तब भी आपको कुछ ना कुछ बोलना तो पड़ेगा। ये तमाम चीजें अगर आप इसको अभी से प्रैक्टिस नहीं करेंगे ये बहुत मुश्किल हो जाएंगी। और प्रोसीड करने से पहले कुछ सवाल जो अपने आप से आपने कहने हैं, अब तक कभी आपने प्रेजेंटेशन दी? अगर दी तो उसमें क्या चीजें आपको अच्छी लगी, और अगर दी तो उसमें कौन सी चीजें थी जो आपको अच्छी नहीं लगी, और क्या आप चाहते हैं कि आप फ्यूचर में भी प्रेजेंटेशन दें? जब भी आप प्रेजेंटेशन देना चाहें, कुछ चीजें हमें प्रेजेंटेशन देने से पहले, कुछ ड्यूरिंग द प्रेजेंटेशन, कुछ आफ्टर द प्रेजेंटेशन ऑब्जर्व करनी पड़ती है, प्रिपेयर करनी पड़ती है। बिफोर प्रेजेंटेशन आप डिसाइड करते हैं आपने किस टॉपिक पे देनी है, आपका एम क्या है, ऑब्जेक्टिव क्या है, व्हाट टू वांट टू टीच टू अदर पर्सन, व्हाट टू यू वांट टू डिलीवर टू अदर पर्सन। और जब भी आप टॉपिक डिसाइड कर लेते हैं, अपने ऑब्जेक्टिव डिसाइड कर लेते हैं, आफ्टर दैट सेकेंड स्टेप इज नाउ योर ब्रीफ। देर आर टू थिंग्स इन द ब्रीफ दैट इज मोस्ट इम्पोर्टेंट। वन इज योर ऑडियंस, देर educational background, their business background, their economical background as well. And second, how much time you have. Third, the venue you are presenting. What is the venue? Venue is having the speaker and mic, venue having the projector. These all things will be included in your brief. After that, decide on your structure. Which structure you are going to use? Structure can be adopted according to the title. Different title will use different structure. Some are used topical, from one topic to other topic. And after that, narrow the topic and prepare script. First of all, we have to take a subject matter. After that, narrow the topic from that subject matter. After that, decide on visual aids. If you want to use videos, you want to use some projector, you want to present by using PowerPoint presentation, you want to use during your presentation whiteboard and marker, this all thing can be used. So you have to decide which visual aids you want to use. After that, rehearse your talk. You have to prepare yourself for this talk. After that, deliver your talk. You have to present your presentation. After completing your presentation, you have to handle a question. Some person will ask question that can
दैट कैन बी फॉर गेन नॉलेज, दैट कैन बी फॉर कम्पीटिंग यू, कैन बी फॉर इंसल्टिंग यू एज वेल. सो यू हैव टू हैंडल द क्वेश्चन एज वेल. ड्यूरिंग और बिफोर यू स्टार्ट योर प्रिपरेशन यू हैव टू फोकस ऑन समथिंग. वॉट इज ड्यूरेशन ऑफ प्रेजेंटेशन. ये बात याद रख लें, प्रेजेंटेशन की ड्यूरेशन कभी भी आप खुद डिसाइड नहीं करते. प्रेजेंटेशन की ड्यूरेशन हमेशा ही इसका डिसीजन दूसरों पर्सन लेते हैं, आपने नहीं डिसाइड करना होता. जो आपको इन्वाइट कर रहे हैं, क्लास का टाइम मैं तय नहीं करता. क्लास का टाइम मैनेजमेंट तय करके बताती है, क्लास 1.5 घंटे की आपने लेनी है, 2 घंटे की क्लास है. तो ड्यूरेशन ऑफ द प्रेजेंटेशन ये स्पीकर डिसाइड नहीं करता, ये इंतजामिया मैनेजमेंट डिसाइड करती है. सेकंड, मोड ऑफ प्रेजेंटेशन के मोड क्या है. मोड में ये है कि आप जो है ओरल प्रेजेंटेशन लाइक स्पीच, आपको सिर्फ स्पीच ही देनी है, आपको लेक्चर डिलीवर करना है, आपको जो है मीटिंग में प्रेजेंट करना है कुछ, ये तमाम चीज़ें मोड उसके डिफरेंट हो सकते हैं. नेक्स्ट इज वेन्यू एंड फैसिलिटीज आर अवेलेबल. ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि वेन्यू, अगर आप ऐसी जगह प्रेजेंटेशन दे रहे हैं जहाँ पे ज़्यादा शोर शराबा नहीं है, तो आपके लिए ईजी है अपनी बात को आगे पहुँचा देना. और फैसिलिटीज़ कौन कौन सी अवेलेबल हैं. आप प्रोजेक्टर यूज़ करना चाह रहे हैं, लेकिन वो जहाँ पे आप प्रेजेंटेशन देना चाह रहे हैं वहाँ रोशनी ही इतनी ज़्यादा है कि आप लाइट को ऑफ नहीं कर सकते. आसपास जो है शीशे लगे हैं, शीशों से सूरज की रोशनी कमरे में आ रही है और आप अनेबल हैं कि आप उस रोशनी से अवॉइड कर सकें. तो आपको फैसिलिटीज़ पहले देखनी पड़ेंगी कि वहाँ ऑडियंस तो 400 हैं और आप माइक और स्पीकर अवेलेबल नहीं है. और असेसमेंट क्राइटेरिया, अगर आप क्लास में प्रेजेंट कर रहे हैं तो आपके टीचर ने आपको बताया होता है असेसमेंट क्राइटेरिया. और अगर आप कहीं और प्रेजेंट कर रहे हैं अपने मैनेजमेंट के सामने, फर्ज करें आप इंटरव्यू देना चाह रहे हैं, तो उसमें इंटरव्यू का असेसमेंट क्राइटेरिया होता है कि उन्होंने कैसे जज करना है कि आपका इंटरव्यू अच्छा है या नहीं है. इसको प्रिपेयर करने के लिए कुछ स्टेप्स हैं. सबसे पहला है आप जीरो स्टेप, पहले स्टेप से स्टार्ट करेंगे. पहला स्टेप क्या है, प्लान प्रिपेयर. सेकंड स्टेप, थर्ड इज प्रैक्टिस, फोर्थ इज प्रेजेंट. सो प्लानिंग द मोस्ट इम्पॉर्टेंट, क्योंकि कहा जाता है पर्सन इज फेयर टू प्लान, ही इज प्लान टू फेयर. अगर आपने प्लानिंग नहीं की तो आपने रियल में फेल होने की प्लानिंग कर ली है. पार्ट वन क्या है, प्लानिंग. प्लानिंग के लिए हमें जो है अगर ग्रुप वर्क में कोई चीज़ मिली है तो हमें ग्रुप में डिसाइड करना पड़ेगा. अगर कोई चीज़ें किसी और से डिस्कस करके हमने डिसाइड करनी है, वो हमें डिस्कशन करनी पड़ेगी. तो ये तमाम चीज़ें जो प्लानिंग में इंक्लूड हो रही हैं, उसमें आप किस किस्म के विजुअल एड्स यूज़ कर रहे हैं, हैंड आउट्स यूज़ कर रहे हैं. यानी फर्ज करें वहाँ प्रोजेक्टर नहीं चल सकता, आपने अपनी प्रेजेंटेशन को प्रिंट आउट ले लिया और तमाम ऑडियंस को एक एक प्रिंट दे दिए, या फिर आपने क्विज शीट्स और ऑडियंस पोल्स दे दिए हैं. यानी आपने एक क्विज बना लिया, आप स्पीच दे रहे हैं साथ साथ ऑडियंस को कह रहे हैं कि आपने ये क्विज फिल करना है मेरी स्पीच में से आंसर ढूंढते हुए. फ्लिप चार्ट पेपर या वाइट और ब्लैक बोर्ड कैन आल्सो बी यूज. फ्लिप चार्ट पेपर कि आपने क्लास में ही चारों तरफ फ्लिप चार्ट लगा दिए हैं, नंबर वाइज एक एक चार्ट को प्रेजेंट करते जा रहे हैं, या आप अपनी मीटिंग के अंदर डिफरेंट चार्ट्स आपके हैंड में हैं जो डिस्प्ले भी कर रहे हैं, उनके बारे में प्रेजेंटेशन भी दे रहे हैं. इतना व्हाइट और ब्लैक बोर्ड भी यूज़ किया जा सकता है. पावरपॉइंट स्लाइड्स एंड प्रोजेक्टर दैट इज यू आर यूज्ड टू ऑब्जर्व दिस थिंग बाय योर टीचर. इन यूनिवर्सिटी ईच एंड एवरी टीचर यूजिंग पावरपॉइंट स्लाइड्स एंड प्रोजेक्टर. प्रेजेंट प्रोटोटाइप और ऑब्जेक्ट ऑफ इंटरेस्ट. यू आर प्रेजेंटिंग समथिंग दैट कैन हार्म द इंटरेस्ट ऑफ द ऑडियंस और दैट कैन बी इन द इंटरेस्ट ऑफ द ऑडियंस. सो यू हैव टू प्रेजेंट अकॉर्डिंगली. अगर आप कोई ऐसी चीज प्रेजेंट करने जा रहे हैं जिस पे आपको लगता है कि आपके ऑडियंस की इंटरेस्ट नहीं है, तो आप उनके इंटरेस्ट कैसे कैप्चर करेंगे. शॉर्ट एक्टिविटी गेम, आप अपनी प्रेजेंटेशन में शॉर्ट एक्टिविटी गेम भी इंक्लूड कर सकते हैं. ये जो तमाम चीज़ें, इनको सबको इंक्लूड नहीं करना जो इस स्लाइड में हमें नज़र आ रही हैं. इनमें से अगर हम चाहें तो कुछ चीज़ों को इंक्लूड कर सकते हैं, कुछ को लीव भी कर सकते हैं. यानी हर लेक्चर के अंदर हमें गेम नहीं लेनी, हर लेक्चर के अंदर हमें शॉर्ट एक्टिविटी नहीं लेनी. बाद में ज़रूरत होती है, बाद में नहीं होती. पिक्चर मूवीज एंड पोस्टर्स हर एक में नहीं शो किए जा सकते. कहीं पिक्चर शो होती है, कहीं मूवी शो की जाती है, कहीं पोस्टर शो किए जाते हैं. आप ऑडियो म्यूजिक रेडियो क्लिप्स और योर ऑन रिकॉर्डिंग कुछ भी शो कर सकते हैं. तो योर ऑन रिकॉर्डिंग जैसा कि आज हम इस लेक्चर में अपनी रिकॉर्डिंग के थ्रू पढ़ रहे हैं. तो स्टार्ट करने से पहले आपको कुछ सवाल अपने आप से पूछने हैं. अपने प्लानिंग के दौरान
इज योर ऑडियंस, पहला सवाल क्या है, आपको प्रिपेयर करना है कि आपके ऑडियंस कौन है। वो आपके इक्वल रैंक के हैं, आपसे लोअर हैं, एजुकेशन में आपसे हाई हैं, उनका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग क्या है, वो किस एरिया से हैं, उनका लिंग्विस्टिक बैकग्राउंड क्या है, विच लैंग्वेज दे आर यूजिंग इन देयर डेली लाइफ एज वेल एज विच लैंग्वेज दे आर यूजिंग इन देयर प्रोफेशनल लाइफ। आप इंग्लिश में प्रेजेंटेशन दे रहे हैं, क्या वो एबल हैं कि वो इंग्लिश में प्रेजेंटेशन सुन सकें। सेकंड, व्हाई आर दे हियर, आपको पता होना चाहिए वो यहाँ क्या करने आ रहे हैं। व्हाट इज योर गोल, आपको ये भी पता होना चाहिए आपका अपना गोल क्या है। ये बल्कि सबसे इम्पोर्टेंट यही है, हम आप प्रेजेंटेशन किसी से भी ले भी लेते हैं, प्रेजेंटेशन दे भी देते हैं, 1.5 घंटा स्टेज पे खड़े होकर बोल लेते हैं, लेकिन हमारे पास कोई क्लियर ऑब्जेक्टिव नहीं होता, क्लियर गोल नहीं होता। तो ये बात याद रख लें, जब भी प्रेजेंटेशन देनी है, जब भी कुछ प्रेजेंट करना है, 3 to 4 गोल्स, 3 to 4 हमारे पास ऑब्जेक्टिव्स होने चाहिए, जो हम चाहते हैं कि बिफोर लिविंग दिस प्रेजेंटेशन आई विल कन्वे दीज 4 एलिमेंट्स टू माई ऑडियंस। हाउ लॉन्ग विल इट बी, दैट इज मोस्ट इम्पोर्टेंट। बाजा ये होता है कि टाइम हमारे पास 10 मिनट है, लेकिन हमारा जो प्रोजेक्ट है, हमारी जो प्रेजेंटेशन है, वो 1.5 घंटे में कंप्लीट होगी। तो किस तरह 1.5 घंटे की टॉक को हमने 10 मिनट में कवर करना है। वेर विल इट टेक प्लेस, तो वेन्यू जैसा कि पहले डिस्कस हो चुका है, यू हैव टू कंसिडर योर वेन्यू ड्यूरिंग दैट। सो वी विल डिस्कस दिस ऑल थिंग इन डिटेल। योर ऑडियंस, व्हाट डू द मेंबर्स ऑफ ऑडियंस डू, व्हाट लेवल ऑफ नॉलेज डू द ऑडियंस हैव। देयर नॉलेज दो तरह का होता है, एक नॉलेज उनका जनरल नॉलेज है, सेकेंड नॉलेज अबाउट योर टॉपिक, जो टॉपिक आप प्रेजेंट करने लगे हैं उस टॉपिक पे ऑडियंस के पास कितना नॉलेज है। व्हाट विल बी न्यू टू देम, जो प्रेजेंट कर रहे हैं उनका नॉलेज कहाँ तक है और आप उससे कितना आगे जा रहे हैं। इज एनी थिंग दैट यू आर गोइंग टू से अलार्म देम, क्या कुछ ऐसा भी है जो उनको अलार्म कर दे। व्हाट इज द बेनिफिट टू द ऑडियंस ऑफ लिसनिंग टू योर टॉक, आपकी टॉक सुनेंगे जो ऑडियंस, उनको क्या बेनिफिट होगा। तो जब भी हम ऑडियंस को जानने की बात करते हैं, सिर्फ सरफेस लेवल पे नहीं जानना, हल्की सी डेप्थ में भी जाना है। जैसे इस पिक्चर में शो हो रहा है कि सूरज चांद तारे जमीन तो हल्की सी को नजर आ रहे हैं, लेकिन इसकी डेप्थ में क्या है वो हर किसी को नहीं पता। तो हमें ऑडियंस के बारे में थोड़ा सा डीप नॉलेज होना चाहिए। यू हैव टू रिमेम्बर 3 थिंग्स इन योर प्रेजेंटेशन, के अगर आप प्रेजेंटेशन दे रहे हैं वो कौन से 3 थिंग्स हैं जो आप अपने ऑडियंस को देना चाह रहे हैं, डिलीवर करना चाह रहे हैं। यानी कोई 3 ऑब्जेक्टिव, 3 गोल आप पहले से कंसीडर करेंगे, मिनिमम 3, इससे ज्यादा भी हो सकते हैं। यानी आज अगर मैं आपको प्रेजेंटेशन स्किल पढ़ा रहा हूँ, इसके अंदर मेरे 3 गोल क्या हैं, तो इस तरह आपको भी पहले से कंसीडर करना पड़ेगा क्या है। तो पार्ट टू, फर्स्ट पार्ट में हमने पढ़ा कि प्रेजेंटेशन होती क्या है, प्रेजेंटेशन की प्लानिंग क्या होती है, उसके अंदर हम किस तरह के विजुअल एड्स यूज कर सकते हैं, हमने उसमें ऑब्जेक्टिव कैसे डिसाइड करने हैं, हम किस तरह डिसाइड कर सकते हैं कि जो चीज़ हम प्रेजेंट कर रहे हैं वो ऑडियंस के इंटरेस्ट में है या नहीं है। तो पार्ट टू में है आउटलाइन एंड स्ट्रक्चर। जैसा कि पेपर आपको नजर आ रहा है, इस पेपर में क्या किया जा रहा है, कॉपी और पेंसिल का मेथड यूज किया जा रहा है। किसके लिए, आउटलाइन के लिए। तो यू हैव टू रिमेम्बर दैट व्हेन एवर यू आर फिक्सिंग आउटलाइन ऑफ एनीथिंग यू हैव टू यूज कॉपी एंड पेंसिल। डोंट स्टार्ट डायरेक्टली फ्रॉम द पीपीटी, डोंट डायरेक्ट स्टार्ट डायरेक्टली फ्रॉम द स्पीच, यू हैव टू यूज कॉपी एंड पेंसिल इन विच यू हैव टू कंसिडर विच थिंग विल बी इंक्लूडेड इन योर प्रेजेंटेशन एंड आफ्टर दैट यू हैव टू डिसाइड विच ऑर्डर दे विल बी डिलीवर्ड। यानी ये मेरे पास यहाँ पे 14 चीजें कॉपी पे लिखी गई हैं इस टाइम। तो इनमें कौन सी चीज जो है फर्स्ट पे प्रेजेंट होगी, कौन सी चीज जो है वो सेकंड पे प्रेजेंट होगी, ये क्या है, ये हमने खुद डिसाइड करना है। तो स्टार्ट योर आउटलाइन व्हाई यू आर ब्रेनस्टॉर्मिंग विदाउट पावर पॉइंट, लाइक फिल्म विदाउट नो स्क्रिप्ट इम्पॉसिबल। कोई फिल्म जो स्क्रिप्ट राइट किए बगैर हो सकती है, कंप्लीट नहीं हो सकती। तो हम अपनी स्पीच और प्रेजेंटेशन बगैर स्क्रिप्ट पे दे देते हैं, ये पॉसिबल है, ये भी पॉसिबल नहीं है, इससे अवॉइड करना लाजमी। फर्स्ट ऑफ ऑल राइट योर थॉट्स, आफ्टर दैट ऑर्डर योर थॉट्स, कौन कौन से पॉइंट प्रेजेंट करने हैं, उनका ऑर्डर क्या होगा। उनमें की पॉइंट्स यानी हमने पहले डिसाइड किया है, कोई से 3 से 4 क्या है हमारे पास ऑब्जेक्टिव होने चाहिए। तो वही ऑब्जेक्टिव इधर भी हम दोबारा डिस्कस कर रहे हैं, की पॉइंट्स क्या हैं आपके पास।
जब भी स्ट्रक्चर की हम बात करेंगे, हैव अ साउंड क्लियर स्ट्रक्चर। जिस प्रेजेंटेशन में आपको इंट्रोडक्शन, टाइप्स, एग्जांपल्स, ईच एंड एवरीथिंग स्ट्रक्चर यूज हो रहा हो विद हेडिंग्स, सब हेडिंग्स एंड देयर नंबर्स, तो उसको समझना आसान होता है। जैसे मैथ की मैं एग्जांपल देता हूँ आपको, मैथ में काउंटिंग बहुत ज़्यादा होती है, तो उसमें जो चैप्टर होता है, चैप्टर या मश्क होती है या जो एक्सरसाइज होती है, 1.1, 1.2, 1.3, तो क्लियर स्ट्रक्चर होता है कि पहले पहली सीढ़ी पे, फिर दूसरी पे, तीसरी पे, चौथी पे, उसके बाद जो है हमने जो है फ्लोर चेंज कर लिए, पहले बेसमेंट में थे, अब हम फर्स्ट फ्लोर पे आ गए हैं, अब सेकंड फ्लोर पे 2.1, 2.2, 2.3, यानी आप किस तरह स्टेप बाय स्टेप अपने आप को हायर लेके जा रहे हैं। तो इस तरह ऐसा क्लियर स्ट्रक्चर हमें जरूरत होता है हमारी प्रेजेंटेशन के लिए। तो जब भी हम प्रेजेंटेशन स्टार्ट करते हैं, जो उसका इंट्रोडक्शन होता है, वो गेट अटेंशन किस लिए होता है, ताकि हम लोगों की अटेंशन ले सकें। आफ्टर दैट मेन थीम क्या होती है, उसे हम कंटेंट कहते हैं। जब भी किसी भी लेक्चर का, किसी भी प्रेजेंटेशन की, किसी भी स्पीच की बिगिनिंग सबसे अहम होती है। फर्स्ट इम्प्रेशन इज द लास्ट इम्प्रेशन। पहले इम्प्रेशन में आपने ऑडियंस की अटेंशन अपनी तरफ कर ली, तो तमाम के तमाम लेक्चर में, तमाम के तमाम आपकी प्रेजेंटेशन में उनकी अटेंशन आपकी तरफ रहेगी। अगर ना कर सके तो ये बाद में भी डाइवर्ट होते रहेंगे। समरी एंड कंक्लूजन, यू हैव टू रिपीट योर की मैसेजेस फ्रॉम द कंटेंट। तो प्रेजेंटेशन का स्ट्रक्चर तो हमने पढ़ लिया कि इसमें तीन चीजें होती हैं, इंट्रोडक्शन, उसके बाद कंटेंट, उसके बाद कंक्लूजन। तो हर स्लाइड में यही तरतीब चलेगी। जैसा कि ये देख लें, इस तरफ प्रेजेंटेशन है, तो उसके साथ क्या है, प्रेजेंटेशन में पहली स्लाइड भी उसी तरतीब से आ रही है, ऊपर इंट्रोडक्शन, उसके साथ कंटेंट, उसके साथ कंक्लूजन, फिर सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स, सेवन, एट, जितनी स्लाइड आ रही हैं तमाम की तमाम इस तरीके से हैं। तो हाउ यू कैन डेवलप द इंटरेस्ट ऑफ द ऑडियंस इन योर प्रेजेंटेशन, इन योर स्पीच, वी नीड टू ओपन गैप्स बिफोर वी क्लोज देम। हमारे यहाँ तरीकाकार क्या चलता है, हमने जब भी कुछ प्रेजेंट करना होता है, जब भी कुछ बताना होता है, डायरेक्टली ब्रेकिंग न्यूज और साथ ही वो न्यूज चल जाती है, ये तरीका नहीं होता। पहले जो नॉलेज आप शेयर करना चाहते हैं, उस नॉलेज के बारे में ऑडियंस में सवाल पैदा करें। ये बात याद रख लें कि बच्चा जो होता है ना, छोटा बच्चा, बहुत ज्यादा सीखता है। क्यों सीखता है, उसमें हर चीज के बारे में सवाल होता है, और जब सवाल का जवाब मिले वो चीज जो है नॉलेज कहलाती है, और जब सवाल का जवाब ना मिले, वैसे ही आपको जहन में सवाल नहीं है, वैसे ही कोई चीज शेयर कर दीजिए, वो इंफॉर्मेशन होती है। इंटरेस्ट तब पैदा होती है जब नॉलेज आ रहा हो, इंफॉर्मेशन ना आ रही हो। हम 24 घंटे में अच्छा खासा टाइम व्हाट्सएप, सोशल मीडिया और फेसबुक वगैरह पे यूज करते हैं, न्यूज चैनल भी देखते हैं, हजारों किस्म की इंफॉर्मेशन हमारी आईज के सामने से गुजर जाती है, कुछ भी याद नहीं रहता। बहुत कम चीजें, अगर किसी की इंटरेस्ट क्रिकेट में है तो उसे क्रिकेट की खबरें याद होंगी, किसी की इंटरेस्ट जो है मेडिकल में उसे मेडिकल की याद होंगी, किसी की इंटरेस्ट अगर इंजीनियरिंग में उसको इंजीनियरिंग की। तो इंटरेस्ट बेस्ड जो है, क्योंकि उनके जहन में उनके इंटरेस्ट के मुताबिक सवाल होते हैं जिनके जवाब उन्हें मिल रहे होते हैं। तो इसलिए आप भी जो शेयर करना चाहते हैं वो ऐसे तरीके से शेयर करें कि ऑडियंस के जहन में उसके बारे में सवाल आए, फिर उसका जवाब मिले। तो आवर टेंडेंसी टू टेल पीपल द फैक्ट्स फर्स्ट थॉट, दे मस्ट रियलाइज दैट दे नीड दीज फैक्ट्स। मैं आपके साथ अगर प्रेजेंटेशन स्किल का नॉलेज शेयर कर रहा हूँ, किस तरह प्रेजेंटेशन दी जाती है, तो सबसे पहले मैंने आपको इसकी इंपॉर्टेंस भी बताई है। अगर आप इसकी इम्पोर्टेंस को समझेंगे, फिर आप सोचेंगे कि ये कैसे दी जाती है। अगर आपके जहन में इसकी इम्पोर्टेंस नहीं होगी तो ये इम्पॉसिबल हो जाएगा आपके लिए। तो प्रिपरेशन, अभी क्या था, स्ट्रक्चर एंड प्रिपरेशन। स्ट्रक्चर में हमने आउटलाइन डिस्कस कर ली, और अब हम आ रहे हैं प्रिपरेशन की तरफ। तो प्रिपरेशन अगर देख लें, हल्का सा एक ऑमलेट। आप में से बहुत से स्टूडेंट होंगे, जो आप में से बहुत से फ्रेंड होंगे जो हॉस्टल्स में रहते होंगे, तो हॉस्टल में रहने की वजह से वो बाजा खुद भी काम करना पड़ता है, कपड़े धोने पड़ते हैं, कुछ बनाना पड़ जाता है। तो किसी भी चीज़ की प्रिपरेशन के लिए पहले जो है हमें देखना पड़ता है किन किन चीज़ों की ज़रूरत है, फिर उनको किस तरतीब से यूज़ करना है। तो यही तरीका प्रेजेंटेशन में भी हमें यूज़ करना पड़ेगा। और स्पीकर्स, थ्री फ्रेंड, बहुत कम लोग हैं जो प्रेजेंटेशन देने स्टेज पे आए तो ना वो हैंडआउट्स को देखते हैं, ना वो प्रेजेंटेशन को देखते हैं, उनके माइंड में ही नॉलेज होता है जिसे वो शेयर कर रहे होते हैं। वरना अक्सर बेशतर हमें जो है पर्सनल नोट्स की जरूरत पड़ती है, विजुअल्स की जरूरत पड़ती है, हैंडआउट्स की जरूरत पड़ती है।
यानी जो चीज़ मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, जो चीज़ मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ, यहाँ तो मेरे हाथ में इसके बारे में लिखी हुई डायरी होगी, या मेरे सामने जो आपको चीज़ नज़र आ रही है वो भी नज़र आ रही होगी, या फिर मैंने अपने हैंड आउट्स इसी स्लाइड का प्रिंट अपने हाथ में पकड़ा होगा ताकि मैं आपको ये चीज़ें पढ़ा सकूँ। स्पीकर डिफरेंट है, जैसे फैक्ट्री में हजारों शोबे होते हैं, इस तरह पावर पॉइंट को भी डील करने के हजारों तरीके हैं। इसके अंदर हजारों फंक्शन हैं, उनमें जो फंक्शन हम समझेंगे हमारे प्रेजेंटेशन के लिए अच्छे हैं उनको हमें इंक्लूड करना चाहिए अपने प्रेजेंटेशन में। तो पार्ट थ्री आ गया, गाइडलाइन एंड समथिंग टू अवॉइड। तो गाइडलाइन और समथिंग टू अवॉइड ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है कि कुछ चीज़ों को गाइडलाइन उनको हमने लाजमी फॉलो करना है, कुछ चीज़ों को हमने लाजमी अवॉइड करना है। हम देखते हैं किन चीज़ों को हमने फॉलो करना है, किन से हमने अवॉइड करना है। तो किन चीज़ों से हमने अवॉइड करना है, पहले हम ये देखते हैं। अब ये देखिएगा, यहाँ कुछ चीज़ें शो हो रही हैं जो हमने यूज़ नहीं करनी। The evils of presentation are familiar to everyone. They include too much text. अगर स्लाइड के अंदर बहुत ज़्यादा टेक्स्ट भरा हुआ है तो ये एक अच्छा इम्पैक्ट नहीं देता। जो आपने स्लाइड के अंदर मटेरियल टेक्स्ट भरा हुआ है, उस टेक्स्ट का साइज इतना लो है, इतना छोटा है कि वो विजिबल नहीं है, या आपने क्लिप आर्ट या स्लाइड टेम्पलेट ऐसी यूज़ किया जो मिलियंस टाइम यूज हो चुकी है, या आपने स्पिनिंग हुशिंग एंड डेजलिंग एनिमेशन यूज़ कर लिया, ये भी मुनासिब नहीं है, तो इनसे हमने अवॉइड करना है। तो ये तमाम चीज़ें जो हमारी प्रेजेंटेशन को डिस्ट्रॉय कर देते हैं, ये था जिससे हमने अवॉइड करना है, कुछ चीज़ें जिनको हमने लाजमी फॉलो करना है। तो उनमें पहला जो रूल है, मोस्ट इम्पोर्टेंट रूल है, कावासाकी ने ये दिया था, रशियन है ये राइटर जिसने ये रूल हमें दिया था, 10-20-30। 10 मीन्स शुड हैव 10 स्लाइड्स, हमारे पास 10 स्लाइडें होनी चाहिए, और 20 मीन्स लास्ट नो मोर देन 20 मिनट्स। अगर आपके पास 10 स्लाइडें हैं तो हर स्लाइड पे 2 मिनट लगाएं तो 20 मिनट में आपकी 10 स्लाइड्स कंप्लीट होती हैं। एंड 30 मीन्स डोंट यूज फॉन्ट साइज स्मॉलर देन 30, यानी फॉन्ट साइज 30 पॉइंट से कम नहीं होना चाहिए। 10 का मतलब क्या है, 10, 20, 30, यू हैव टू यूज 10 स्लाइड, प्रेजेंट दिस 10 स्लाइड इन 20 मिनट्स, एंड यू हैव टू डोंट यूज smaller than 30 point your font. So you have to present these things. But during presentation, most important information jumps out. क्या कहते हैं, सबसे अहम पॉइंट जब वही आपसे लेफ्ट हो गया प्रेजेंटेशन बनाते हुए या प्रेजेंट करते हुए, वो अच्छी बात नहीं है। ड्रिप फीड, वट इज़ द मीनिंग ऑफ ड्रिप फीड, क्या होती है ड्रिप फीड। जब पेशेंट हॉस्पिटल में दाखिल होता है तो उसको ड्रिप लगाई जाती है। ड्रिप में क्या होता है, वन वन ड्रॉप, एक एक कतरा करके उसके अंदर पावर का जा रहा होता है, एक एक कतरा उसमें ड्रिप के जरिए खुराक का जा रहा होता है, ये है ड्रिप फीड। यानी आपने भी ऑडियंस को इस तरीके से नॉलेज देना है जैसे ड्रिप फीड जा रही होती है। ड्रिप फीड में दो चीज़ें होती हैं, एक वो कॉन्टीन्यूसली कंजेक्टिवली चल रही होती है और मुसलसल चल भी रही होती है, और इक्वल शेयरिंग होती है। तो आपने भी नॉलेज को शेयर करना है, मुसलसल करना है और थोड़े थोड़े स्टेप्स में करना है। नेवर यूज सेंटेंसेस, जब बोलते हुए सेंटेंसेस यूज नहीं करने, नहीं, सेंटेंस राइटिंग में यूज नहीं करने। अगर पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन बना रहे हैं, बनाते हुए स्लाइड के ऊपर सेंटेंस नहीं लिखने, ओनली पॉइंट्स लिखने हैं। Use color well. If you want to use color, you have to use well color. If you want to use images, you have to use high quality images. Images are important because image can support your point. And you have to use image that will be consistent to your theme. एक तो high quality image होना चाहिए, second पे जो तुम्हारी theme से consistent हो। अभी मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, ये 3 स्लाइड्स जो आगे आ रही हैं, पहली अभी आपके सामने है, ये एग्जांपल है। अभी हमने कहा था कुछ चीज़ों से अवॉइड करना, कुछ चीज़ों को फॉलो करना है। अभी स्लाइड में हमने देखते हैं किन चीज़ों को हमने अवॉइड करना था, किन को हमने फॉलो करना था, उनको हमने किया है या नहीं किया। सेकेंड स्लाइड ये है,
और थर्ड स्लाइड ये है। अब इन तीनों का हम करते हैं कंपैरिजन। रूल क्या था कि टू मच टेक्स्ट नहीं लेके आना, सेंटेंस नहीं लिखने। तो अटेंडिंग कॉलेज भी पहला सैंपल हमारे पास आ रहा है, इसके अंदर टू मच टेक्स्ट भी है और इसके अलावा टेक्स्ट साइज भी बहुत कम है, 10-20-30 रूल इसमें फॉलो नहीं होता। ये स्लाइड हम 2 मिनट में प्रेजेंट नहीं कर सकते, क्योंकि अगर 10-20-30 रूल को फॉलो करें तो 10 स्लाइड हैं 20 मिनट में प्रेजेंट करनी है, फॉन्ट साइज 30 से लेस ना हो, या तीनों ही रूल ब्रेक हो रहे हैं। सेकंड पे था कि हमने ऑडियंस की इंटरेस्ट कैप्चर करनी है, तो यहाँ पे वो भी कैप्चर नहीं हो रही। तो इसके बजाय ये वाली स्लाइड देखें, वही नॉलेज है, 51% लीव कॉलेज बिकॉज ऑफ लैक ऑफ इफेक्टिव सपोर्ट। उसी चीज को प्रेजेंट किया है, लेकिन क्या है, एक इमेज आ गया, कुछ साथ वर्डिंग आ गई है, लेकिन इसमें भी ऑडियंस की इंटरेस्ट नहीं होगी। थर्ड देखें, हमने क्या बात की थी, ऑडियंस की इंटरेस्ट के लिए ऑडियंस के जहन में सवाल का आना लाजमी है। जैसे ये स्लाइड पे 51% साथ ये पिक्चर शो होगी, तमाम ऑडियंस सोचेगी क्या 51%। जब क्या आएगा जहन में, जब फिर उसका जवाब आएगा, दैट विल बी नॉलेज। तो 51% पीपल हैं जो कॉलेज छोड़ चुके हैं क्योंकि उन्हें फिनेंशियल सपोर्ट हासिल नहीं है। पार्ट फोर है इफेक्टिव प्रेजेंटेशन टेक्निक्स, कि हम किस तरह अपनी प्रेजेंटेशन को इफेक्टिव बना सकते हैं। तो सबसे पहली चीज जो है प्रेजेंटेशन स्टाइल, देर आर 3 एलिमेंट्स इन प्रेजेंटेशन स्टाइल। द फर्स्ट एलिमेंट इज वोकल टेक्निक। इन वोकल टेक्निक योर लाउडनेस, योर पिच, योर रेट एंड योर पॉज, 4 थिंग विल बी इंक्लूडेड। योर लाउडनेस, कि आप कितनी ऊंची आवाज में बोल रहे हैं, ऑडियंस जो है वो 20 बैठे हैं, आप बोल ऐसे नहीं जैसे 100 ऑडियंस को सुना रहे हैं। पिच रेट और पॉज क्या है आपकी प्रेजेंटेशन में। एंड डेविएशन फ्रॉम द नॉर्म फॉर एम्फसाइज, तो आप अपनी सिंपल लाउडनेस यूज कर रहे थे, पिच और रेट और पास यूज कर रहे थे, लेकिन उसी के दौरान आपने उनसे डेविएट कर लिया, उनको छोड़ दिया, तो वो छोड़ने की दे भी सकते हैं ताकि आप किसी बात को हाईलाइट कर सकें। यानी बोलते बोलते आप थोड़ा स्टॉप ज्यादा ले लेते हैं। स्टॉप ज्यादा क्यों लेते हैं, ताकि तमाम ऑडियंस की तवज्जो आपकी तरफ हो जाए। जैसे ही तवज्जो आपकी तरफ होती है, आप दोबारा बोलना शुरू करते हैं, ऑडियंस तवज्जो से सुनते हैं। इस तरह ये डेविएशन भी हो सकती है, आप नॉर्म से कर सकते हैं। तो 3 एलिमेंट्स में पहला एलिमेंट क्या था, आपका वोकल, सेकंड आपकी बॉडी लैंग्वेज, थर्ड आपका यूज ऑफ स्पेस। इन बॉडी लैंग्वेज योर आई कॉन्टेक्ट विल बी विद ईच एंड एवरी ऑडियंस। आप एक तरफ शुरू करें, दूसरी तरफ तक तमाम ऑडियंस के साथ आपका आई कॉन्टेक्ट होना चाहिए। आपका जो लुक है, आप ऑडियंस को नजर आ रहे हैं, नहीं नजर आ रहे, किस तरीके से नजर आ रहे हैं, आपके खड़े होने का स्टाइल क्या है, आपके चलने का स्टाइल क्या है, तमाम चीज विल बी इंक्लूडिंग योर बॉडी लैंग्वेज। From the 3 element, third part is use of space. Can everyone see you? आप खड़े ऐसी जगह पे हैं या सबको नजर आ रहे हैं? You are moving in front of audience as well. So these are the 3 elements you have to remember in your presentation. Common problem we have in our presentation during observation of a lot of students when they are asked to come on the stage and share their presentations. Present their presentation. They are too much using. If they ask, please use only English. They are too much using verbal fillers like. And some student having a common sentence. They are repeating this sentence again and again. Any unrelated word or phrase that can be a sentence. Swing, rocking, and pacing. Their style of standing, their style of moving is not at the standard level. Or they having their hands in the pockets. This is also a problem. You have to come on the stage to present something, but you have both hands in your pocket of your pants. Lip smacking, अपने ही होंठ को खा रहे हैं, होंठ के ऊपर से मांस जो है खाया जा रहा है। Forgetting, उंगलियों को पटाखे निकाले जा रहे हैं। Failure to be audience centered, आप खड़े बोल रहे हैं, audience आपस में गपशप लगा रहे हैं। ये तमाम क्या है, common problem है जिन पर हमें काम करना पड़ेगा। स्टेज पर आने के बाद आपकी बॉडी लैंग्वेज, आपकी बॉडी आपके अपने कंट्रोल में होनी चाहिए, उसका कंट्रोल किसी और के पास नहीं जाना चाहिए। 5 प्रेजेंटेशन टिप्स, दीज आर मोस्ट इम्पोर्टेंट। यू हैव टू स्माइल।
अब स्माइल क्या है, हमारे यहाँ स्माइल कहते हैं सिर्फ लिप्स और दांत नजर आए और स्माइल, और ये नहीं है। स्माइल वो होती है जिसके अंदर आपकी आईज स्माइल करती हैं, आपका चेहरा शो करता है कि आप स्माइल हैं, आपके कान शो करते हैं कि आप स्माइलिंग कर रहे हैं। ब्रीथ, अगर आप थक गए हैं थोड़ी देर आप पास लेके सांस भी ले सकते हैं, उसके लिए आप वाटर पी सकते हैं। यू कैन यूज योर नोट्स बाय टेकिंग योर नोट्स इन योर हैंड। एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट, फिनिश ऑन और अंडर टाइम। टाइम से पहले खत्म करें, टाइम पर खत्म करें, एक्स्ट्रा टाइम कभी भी नहीं लेना। टेक्निक्स ऑफ डिलीवरी, तो जब भी आप प्रेजेंटेशन दे रहे हैं यू हैव टू अवॉइड फ्रॉम द जार्गन्स। जार्गन क्या होते हैं? लो स्टैंडर्ड लैंग्वेज या फिर किसी स्पेसिफिक फील्ड की जो टर्मिनोलॉजी होती है वो जार्गन कहलाती है। तो आप मुनासिब लैंग्वेज यूज करें, ना बहुत हाई स्टैंडर्ड ना बहुत लो स्टैंडर्ड। अब वो लैंग्वेज यूज करें जो आप कॉमनली यूज करते हैं, जो आपके ऑडियंस इजीली अंडरस्टैंड कर सकते हैं। इनएक्सपीरियंस्ड स्पीकर्स हैव अ हैबिट ऑफ स्पीकिंग टू क्विकली। अगर आपको आदत नहीं है, मैं अभी आप में से किसी से भी कहूँगा स्पीकर पर माइक पकड़े और स्टेज पे आकर कुछ बोलें, तो आते ही आपकी आवाज की स्पीड, आपकी बोलने की स्पीड एकदम हाई हो जाती है। जो सेंटेंस आप 2 मिनट में बोलते हैं स्टेज पे आके, वो आप आधे मिनट में बोल के साइड पे हो जाते हैं। तो ये स्पीकिंग टू क्विकली, ये हमारी हैबिट है, इसको हमने क्या करना है, अवॉइड करना है। ऑन द अदर हैंड, स्पीकिंग टू स्लोली इज अ रिसाइट फॉर बोर्डम। कुछ लोग होते हैं स्टेज पे आके इतना स्पीड पे बोलते हैं, फिर उसे कंट्रोल करने के लिए क्या कहते हैं, बहुत स्लो हो जाते हैं। अगर बहुत ज्यादा स्लो हो जाए तो ऑडियंस बोर हो जाते हैं, ये आधे घंटे में वो मैसेज दे रहा है जो 5 मिनट में दिया जा सकता था। तो ये तमाम चीजें हैं जो उनको हमें, मेक यूज ऑफ सब समरीज, साइन पोस्ट एंड लिंक्स, ये भी आप यूज कर सकते हैं कि आप ऑडियंस को लिंक दे देंगे इस चीज को, अगर फर्दर स्टडी करना चाहते हैं यहाँ से करने। और एम्फसाइज की पॉइंट्स वर्बली, नॉन वर्बली एंड वोकली। जो की पॉइंट्स हैं वो वर्बल हों, नॉन वर्बल हों या वोकल से हों, वो आपने क्या करना है, उनको एम्फसाइज करना है। जब भी कोई खास पॉइंट आपके प्रेजेंटेशन में आता है, उस को हाईलाइट करने के लिए आप वर्बल तरीका भी यूज कर सकते हैं, नॉन वर्बल भी, और वोकल टेक्निक भी यूज कर सकते हैं। यानी अपनी आवाज की पिच को हाईलाइट कर सकते हैं, आप अपनी बॉडी से शो कर सकते हैं, ये मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग है। या आप जो है अल्फाज ऐसे यूज कर सकते हैं जो शो करेंगे, ये बहुत इम्पोर्टेंट है। एम्फसाइज वर्बली थ्रू लिसनिंग की पॉइंट्स, जब भी आप प्रेजेंटेशन दे रहे हो तो उसमें आपने की पॉइंट्स को क्या करना है, नंबरिंग दे लेनी है। कोर एलिमेंट को रिपीट भी कर सकते हैं नॉन वर्बली, जेस्चर, चेंजेस इन पोस्चर पोजिशन। एंड ये नॉन वर्बल में आप अपने बॉडी लैंग्वेज के थ्रू, वोकल के थ्रू, किसी भी तरीके से हाईलाइट कर सकते हैं। लेकिन मोस्ट इम्पोर्टेंट, बी वर्बली फ्लुएंट। यू आर ऑन द स्टेज, यू हैव टू स्पीक फ्लुएंटली विदाउट थिंकिंग। यू हैव कमिटिंग मिस्टेक्स इन स्पीकिंग, दैट इज कॉमन इन नेटिव स्पीकर्स। अगर इंग्लिश के नेटिव स्पीकर की बात करें, वो भी बोलने में मिस्टेक कर जाते होंगे लेकिन राइटिंग में नहीं करते। इफेक्टिव पब्लिक स्पीकर डू नॉट हैव टू बी वर्ड परफेक्ट। जो पब्लिक स्पीकर होते हैं ना, वो परफेक्ट स्पीकिंग में नहीं होते। नेवरदलेस लॉट ऑफ अम्स, आह्स एंड अदर फिलर्स सच एज यू नाउ कैन बी हाइलाइटेड डिस्ट्रैक्टिंग। तो इस तरह की चीजें भी हमने यूज नहीं करनी। बी कंक्रीट एंड प्रिसाइज। जो इन्फॉर्मेशन आप शेयर कर रहे हैं वो क्या हो, पक्की इन्फॉर्मेशन हो। ये नहीं कि आपको उस इन्फॉर्मेशन के शेयर करने का पता चले आपकी शेयर कर दें इन्फॉर्मेशन गलत थी। प्रिसाइज क्या, आप जितना इख्तसार से काम ले सकते हैं ले लें। आप वे गैर वाजे ना हो बल्कि क्लैरिटी को लेके आए। बी वेरीड, इंटर डार्क विद ग्राफ, स्लाइड्स और पीसेज ऑफ वीडियोज दैट द ऑडियंस कैन लुक एट एज अ ब्रेक फ्रॉम लिसनिंग। अगर आप देख रहे हैं कि आपके ऑडियंस जो है वो थक गए हैं, बोर हो रहे हैं, तो आप कुछ वैरायटी भी लेके आ सकते हैं अपनी स्लाइड्स में। कोई वीडियो दिखा दें, कोई उनके सामने लतीफा, शेर, शायरी, इस तरह की कोई भी चीज़ें। इंक्लूड केयरफुली चूजन एग्जाम्पल एज अ ब्रिज बिटवीन व्हाट द लिसनर नोज एंड इज फेमिलियर विद एंड द न्यू मटीरियल बींग इंट्रोड्यूस्ड। जब भी आप कुछ ऐसे एग्जाम्पल या कुछ इस तरह की चीज़ लेके आए, वो इस तरह की लेके आए जो ऑडियंस के प्रीवियस नॉलेज
और आप जो न्यू इंफॉर्मेशन शेयर करें इन दोनों को ब्रिज अप कर दे, इन दोनों को जोड़ दे। डिस्ट्रेक्शन अगर कोई आ रही हो तो उनसे अवॉइड करना है। पेसिंग अराउंड, प्लेइंग विद अ पेन और पॉइंटर, आप प्रेजेंटेशन भी दे रहे हैं हाथ में पेंसिल या पेन पकड़ा उसी को घुमाए भी जा रहे हैं, तो ये तमाम चीजें जो हैं आप अपने आप को स्टेज पे नेचुरल शो करें। ये थोड़ा मुश्किल तो है लेकिन इम्पॉसिबल नहीं है। रिहर्स व्हाट इज गोइंग टू बी सेड, पार्ट फाइव दैट इज लास्ट पार्ट, क्रिएटिंग इफेक्टिव विजुअल एड्स, प्रॉपर पावर पॉइंट क्रिटिक। आपने कुछ पावर पॉइंट पर प्रेजेंट करने के लिए तैयार किया है तो आप उसको खुद ही क्रिटिसाइज करके देखें, व्हाट वर्क्स व्हाट डज नॉट वर्क, हाउ वुड यू इम्प्रूव। इसमें कौन सी चीजें हैं जो बहुत अच्छे तरीके से प्रेजेंट कर रही हैं, कौन सी चीजें हैं जो अच्छा प्रेजेंट नहीं कर रही, और किस तरह इम्प्रूव किया जा सकता है। तो इन तीनों चीजों को इम्प्रूव करने के लिए सबसे अहम है प्रैक्टिस, और उसके बाद है कि प्रैक्टिस एक ऐसी चीज है कि अगर आप प्रैक्टिस कर रहे हो स्लो टू डेवलप क्विक टू डिसअपीयर। फर्ज करें आप जिम जाते हैं तो अब जिम की आदत जो है डालना ये स्लोली डलती है, लेकिन जब आप जिम छोड़ दें और दोबारा जाना शुरू करें तो पहली जो जिम की आदत होगी वो डिसअपीयर हो जाएगी। इसलिए फिटनेस, अगर आप चाहते हैं आप स्मार्ट प्रेजेंटर बन जाएं तो आप अगेन एंड अगेन प्रेजेंट करें, जितना आप प्रेजेंट करेंगे उतना ही आप में इसकी पॉलिश होती जाएगी स्किल। द मोर यू प्रैक्टिस बेटर यू फील, मोर यू वांट टू डू। तो जो रनिंग करते हैं उनका दिल करता है रनिंग और करें और करें और करें, इस तरह आप भी अपने आप को हैबिचुअल कर लें इसमें। फीलिंग नर्वस, इफ यू आर फीलिंग नर्वस तो इसकी कुछ वजूहत हो सकती हैं। सबसे तो पहली वजह लैक ऑफ एक्सपीरियंस, आपने कभी प्रेजेंटेशन दी नहीं है, लैक ऑफ प्रिपरेशन। सेकंड है कि आपने प्रिपरेशन नहीं की, दैट इज मोस्ट इम्पोर्टेंट। के क्लास में मैं अगर 10 बच्चों से प्रेजेंटेशन या 50 से प्रेजेंटेशन लेता हूँ तो उनमें नर्वस फील होने की मेन वजह जो है लैक ऑफ प्रिपरेशन होता है। जिनकी अच्छी प्रिपरेशन होती है स्टेज पे बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं, जिनकी प्रिपरेशन का मसला है वो स्टेज पे अच्छा परफॉर्म नहीं करते। नेक्स्ट है लैक ऑफ इंथ्यूजम, तो ऊपर जोश नहीं होते। जिस तरह अगर आपको जिनको बाइक चलाना नहीं आती जब पहली दफा सीखी है तो उनको फिर शौक होता है चलाने का कि रोज चलाई जाए रोज चलाई जाए। जो गाड़ी चलाना सीख रहे हैं उनको शौक होगा वो रोज गाड़ी चलाएं। इस तरह आपको भी अगर प्रेजेंटेशन देनी नहीं आती, आप दे रहे हैं तो फिर उसमें आपको जोश शो करना पड़ेगा, उसमें आपको अपना सेल्फ को मोटिवेट करना पड़ेगा। और जिससे हमें अवॉइड करना होगा नेगेटिव सेल्फ टॉक, स्टेज पे जाने से पहले ही सोच लिया कि मैं तो स्टेज पे परफॉर्म ही नहीं कर, तो भाई वहां जाके देख लो क्या होगा, पहले क्यों अपने आप के बारे में नेगेटिव सेल्फ टॉक कर रहे हो। प्रैक्टिस, तो प्रैक्टिस जो प्रेजेंटेशन की है, अगर तो आपको सेम इन्वायरमेंट और वेन्यू अवेलेबल है प्रैक्टिस के लिए तो वेल एंड गुड, अगर नहीं है तो जैसा भी आपके पास प्रैक्टिस के लिए जगह है वहां पर आप प्रैक्टिस कर लें। इट्स नॉट अबाउट यू, कुछ चीजें जो आपसे रिलेट नहीं करती। आप जब मैं प्रेजेंटेशन बना रहा होता हूँ या हम में से कोई प्रेजेंटेशन बना रहा होता है वो हर चीज को अपने पॉइंट ऑफ व्यू से देख रहा होता है। नहीं, नहीं, अपने पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं देखना, ऑडियंस के पॉइंट ऑफ व्यू से देखना है। फोकस ऑन योर गोल, व्हाट यू आर गोइंग टू से, आपको ये पता नहीं आप क्या कहने जा रहे हो। ऑडियंस, मेक देम कंफर्टेबल एंड इंटरेस्टिंग। जब भी ऑडियंस के सामने कुछ प्रेजेंट कर रहे हो तो उनको क्या है कंफर्ट जोन में रखो, उनकी इंटरेस्ट उस चीज में डिवेलप करो। बिकमिंग कॉन्फिडेंट, अगर आप चाहते हैं आप प्रेजेंटेशन में कॉन्फिडेंस हो, कॉन्फिडेंट हो, अपने आप को कॉन्फिडेंट शो करें, बी ओवर प्रिपेयर्ड। पहला रूल जो है इसका है बी ओवर प्रिपेयर्ड, कि आप अपने जहन में उस टॉपिक के बारे में इतना नॉलेज घुसेड़ लें कि ओवरफ्लो हो रहा हो, इतना नॉलेज आपके जहन में हो जितना टैंकी में पानी भर जाए तो ऊपर से ओवरफ्लो के पाइप से बहना शुरू हो जाता है। तो आपके जहन में इतना नॉलेज हो जो आपके मुंह से ऑटो बहना शुरू हो जाए। रिहर्स एंड प्रैक्टिस, सेकेंड स्टेप, आप प्रैक्टिस भी करें और रिहर्सल भी करें। नाउ योर सब्जेक्ट, अपने सब्जेक्ट के बारे में जितना नॉलेज इकट्ठा कर सकते हैं कर लें। यूज रिलैक्सेशन टेक्निक्स, वो क्या होती हैं आगे आ रही हैं देखते हैं। बी पॉजिटिव, अपने बारे में भी पॉजिटिव रहें, ऑडियंस के बारे में भी पॉजिटिव
पॉजिटिव रहें, अवॉइड स्ट्रेसर्स, अगर कोई चीज आपको स्ट्रेस कर रही है तो उसे अवॉइड करें. बट मोस्ट इम्पोर्टेंटली यू हैव टू टेक अ रेस्ट बिफोर कमिंग ऑन द स्टेज. हमारे यहाँ क्या होता है, आपको 10 दिन पहले ही बता दिया जाए ना आपने इस तारीख को प्रेजेंटेशन देनी है, तो वो 10 दिन पहले प्रेजेंटेशन की प्रिपरेशन नहीं करेंगे, लास्ट नाइट में ही करेंगे. बेशक सुबह के 4 बजे हैं, 8 बजे प्रेजेंटेशन है, सुबह 4 बजे तक प्रिपेयर की है और रेस्ट बिल्कुल नहीं की, तो हाउ यू कैन बी अ गुड प्रेजेंटर. तो ये बात याद रख लें कि कुछ भी अहम काम करने से पहले अपने आप को फ्रेश करना है. प्रेजेंटिंग जिस तरह गिफ्ट को अच्छे तरीके से प्रेजेंट किया जाता है, इस तरह आपकी प्रेजेंटेशन भी हो जिसको आप अच्छे तरीके से प्रेजेंट करें. द मोस्ट पावरफुल विजुअल एड्स आर योर वर्ड्स, वॉइस एंड बॉडी लैंग्वेज. तो तीनों ही आपने स्टैंडर्ड लेवल पे यूज करने हैं. आपके अल्फाज जो हैं वो भी ऐसे हों जो ऑडियंस के माइंड को कैप्चर कर लें, आपकी वॉइस भी ऐसी होनी चाहिए जो क्लियर हो, आपकी बॉडी लैंग्वेज भी ऐसी हो जो कॉन्फिडेंट शो करे, ये ना शो करे कि आप कॉन्फिडेंट नहीं है. और टर्न योरसेल्फ ऑन द थ्री थिंग्स, आस्क क्वेश्चन फ्रॉम द ऑडियंस, यू हैव टू परफॉर्म मोर एक्सट्रोवर्ट. क्या होता है एक्सट्रोवर्ट? देयर आर ट्राइट्स ऑफ द पर्सनैलिटी. कुछ लोग इंट्रोवर्ट होते हैं जो अपने अंदर बहुत सोनाली लिए होते हैं लेकिन वो दोस्त शेयर नहीं कर सकते, उनमें शेयर करने की एबिलिटी नहीं होती, जो न्यू जगह पे जल्दी दोस्ती नहीं बना सकते. और एक्सट्रोवर्ट वो होते हैं जो नए माहौल में जल्दी एडजस्ट हो जाते हैं. तो प्रेजेंटेशन में भी आपने अपने आप को एक्सट्रोवर्ट शो करना है. टॉक बिफोर हैंड, जो आप बात कर रहे हैं उसी की तरफ बात करते रहें, कोई और चीज़ें उसमें मिक्स ना करें. मेक अ स्ट्रॉन्ग स्टार्ट, दैट इज मोस्ट इम्पॉर्टेंट इन योर प्रेजेंटेशन एज वेल एज योर ईच एंड एवरी इम्पॉर्टेंट वर्क ऑफ योर लाइफ. जो भी अहम काम होगा उनका स्टार्ट स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, आपकी प्रेजेंटेशन का स्टार्ट स्ट्रॉन्ग हो. शो योर पैशन. अगर आप प्रेजेंटेशन देने के लिए स्टेज पे आ रहे हैं तो आपको अपना पैशन शो करना पड़ेगा. कोई भी चीज लर्न तभी होती है, तभी नॉलेज आता है जब आपके पास पैशन होगा. अगर पैशन नहीं होगा तो आप लर्न नहीं कर सकेंगे, आप स्किल को इम्प्रूव नहीं कर सकेंगे. मूव, अगर आप में पैशन होगा तो आप मूव भी करेंगे, तरक्की भी करेंगे. You have to smile as well. कि आप स्टेज पे आ गए, स्माइल करें. डीलिंग विद क्वेश्चन, तो अब लास्ट जो चीज़ें रह गई हैं वो क्या है कि आपसे एट द एंड कुछ सवाल भी किए जा सकते हैं. तो सवाल को ट्रैक टेक्निक के थ्रू हमने हैंडल करना है. TRACT. टी थैंक द क्वेश्चनर, जो सवाल कर रहा है उसको थैंक यू बोलें. रिपीट द क्वेश्चन, आर यू हैव टू रिपीट द क्वेश्चन. आपको सवाल समझ आ गया, बाकी ऑडियंस जो बैठे हैं उनको समझ आया है या नहीं आया. थर्ड आंसर द क्वेश्चन. फोर्थ चेक विद द क्वेश्चनर इफ दे आर सेटिस्फाइड और नॉट. फिफ्थ थैंक देम अगेन. तो ये क्या है, ट्रैक टेक्निक है. प्रैक्टिस, यू कैन प्रैक्टिस इफ वी आर इन रियल क्लास, वी हैव टू प्रैक्टिस अबाउट ट्रैक. प्रेजेंटेशन में एक पर्सन कुछ बोलेगा 30 सेकंड, दूसरा उसके बारे में सवाल करेगा, उससे पहला पर्सन दोबारा ट्रैक टेक्निक के थ्रू रिस्पॉन्ड करेगा. स्पीक अबाउट सब्जेक्ट फॉर अ मिनट. किसी भी सब्जेक्ट को कंप्लीट तौर पर प्रेजेंट करना चाहते हैं, एक टॉपिक को 1 मिनट लाजमी दें. और आह यूज कर सकते हैं आप, लेकिन कहाँ पे, जहाँ आप एक पॉइंट खत्म कर रहे हैं. पॉजिंग एंड रिपीटेशन अलाउड. अगर आप पॉज भी ले सकते हैं, आप रिपीट भी कर सकते हैं. और बाद ऐसा होता है कि क्वेश्चन तो पूछे जाते हैं, बाद क्रिटिसाइज भी किया जा सकता है ऑडियंस की तरफ से. अगर कोई ऑडियंस आपको क्रिटिसाइज कर रहा है, यू हैव टू लिसन द क्रिटिसिज्म. आफ्टर दैट यू हैव टू डिसाइड ऑन ट्रूथ, हिज क्रिटिसिज्म वाज ऑन द रियल बेस और फेक. क्या जो क्रिटिसाइज आपको कर रहा है, आप में वाकई इसमें कमी थी या नहीं थी, उसको डिसाइड करके फिर रिस्पॉन्ड असर्टिवली. आपने रिस्पॉन्ड क्या करना है, किस तरीके से करना है. डोंट हार्म द सेल्फ रिस्पेक्ट योर सेल्फ एंड सेल्फ रिस्पेक्ट ऑफ द ऑडियंस. यू कैन ऑल्सो रिस्पॉन्स इन पैसिव रिस्पॉन्स. यू कैन ऑल्सो गिव रिस्पॉन्स डायरेक्टली अग्रेसिव रिस्पॉन्स, इनडायरेक्टली अग्रेसिव रिस्पॉन्स. दिस आर द डिफरेंट टेक्निक वी हैव ऑलरेडी डिस्कस इन द स्टाइल्स ऑफ द कम्युनिकेशन. कॉमन प्रॉब्लम टू ओवरकम इन टूडेज स्टूडेंट इन टूडेज पब्लिक इन आवर सेल्फ वी हैव सम प्रॉब्लम्स. फियर ऑफ पब्लिक स्पीकिंग, वी आर हैविंग द फियर एंड अवॉइडिंग फ्रॉम द पब्लिक स्पीकिंग. Lack of confidence, we are not having confidence to speak, to come on the dais, come on the stage.
lack of control. After coming on the stage, after coming on the dais, we are not having a control on our body movement, on our gesture and posture. Physiology and stress, showing stress, lack of knowledge about subject or subjective environment knowledge now. These all things are we have. One thing that is, if you are observing, if you are facing lack of confidence, how you can improve this? आप स्टेज पे आ गए हैं, आने के बाद आपने एक मिनट ही बोला, उसके बाद आप कॉन्फिडेंस लूज कर रहे हैं, आप कुछ भूल गए हैं कॉन्फिडेंस लूज करने की वजह से. तो स्टेज पे खड़े होके आप जो चीज ऑडियंस से छुपा रहे हैं वो क्या होता है कि मैं कॉन्फिडेंस लूज कर रहा हूँ, एक ही बात ऑडियंस को बता रहे हैं. क्या होगा, पांच मिनट दो मिनट के लिए ऑडियंस के पास आपकी नेगेटिव इमेज जाएगी, लेकिन उसके बाद जब आप अच्छा प्रेजेंट करेंगे तो वो नेगेटिव इमेज फिर पॉजिटिव हो जाएगी. लेकिन अगर आपने ऑडियंस को ना बताया तो आप उसको छुपाने भी इतना जोर लगाएंगे कि आप तमाम प्रेजेंटेशन आपकी डिस्ट्रॉय हो जाएगी. तो इसीलिए आप इसको फोकस रखें कि अगर आप स्टेज पे कुछ भूल गए हैं तो ऑडियंस के सामने मिट कर लें, सॉरी आई फॉरगॉट अबाउट दिस पॉइंट, आई एम नाउ गोइंग टू टॉक अबाउट अगेन. एंड कंक्लूजन, presentation is life and soul of presenting knowledge and skills to other person. An effective presentation is a key to success. Presentation skill is a key to success in the every field of life. So you have to learn this, you have to improve this. Best of luck. If you want to learn more, you can learn from this site. Thank you.